आज डिज्नी का डे 2 है। सो हम होटल रूम में हैं और होटल रूम मैंने रिमेम्बर किया कि हमने रूम टूर नहीं दिया। सो मैं अब रूम टूर देती हूँ। सो यहाँ पे एक्चुअली नहीं, हमें एंटर आते वक्त करेंगे। और यहाँ से हमारा होटल शुरू होता है। यहाँ पे हमारे जूते हैं। फिर यहाँ पे सिंक है और यहाँ पे हमने अपनी सारी चीज़ें रखी हैं। फिर यहाँ पे बाथरूम है। फिर यहाँ पे हमने अपने कपड़े रखे हैं। सो ये सारी हमारी डिज्नी की आउटफिट्स है। यहाँ पे हमारा स्नैक्स है और लैपटॉप्स। सो यहाँ पे माइक्रोवेव है एंड हम बहुत थैंकफुल थे कि यहाँ पे माइक्रोवेव है, क्योंकि हमने अपने देसी खाना गर्म करने होते हैं, क्योंकि हम ठंडे नहीं खाते। और फिर यहाँ पे फ्रिज है छोटा सा। यहाँ पे हमारा देसी खाना पड़ा हुआ है। ठीक है, ये एसी है जिसमें से बहुत ठंड आती है। और ये हमारा सोफा है। यहाँ पे हमारा टेरेस है छोटा सा एंड बहुत क्यूट है। और यहाँ से बाहर का व्यू आता है सारा। और यहाँ पे नानो बैठी हुई है। नानो यहाँ पे हर सुबह बैठती है। हाय नानो। हाय। मैं सुबह उठ के बाहर आ जाती हूँ, यहाँ बैठ के नाश्ता करती हूँ, फिर तैयारी करती हूँ। फिर यहाँ पे बेड है और यहाँ पे भी बेड है। तो ये मेरे और मम्मा का बेड है और ये नाना का और मानो का बेड है। और अब हम मम्मा को उठाते हैं। वो भी हम आप तो मम्मा जब चेंज करो ना, हमने डिज्नी वर्ल्ड जानी है। हम आज एनिमल किंगडम जाएंगे। उसके लिए भी जाने की जरूरत नहीं। मम्मा ने हमें जानवर खाया है। मम्मी उठो ना, उठो ना। ये बेडरूम है, इसमें यूट्यूबर नहीं आते बगैर। आ गया हमारा रूम टूर और अब हम आपको डिज्नी में देखते हैं। आई थिंक हम एनिमल किंगडम करेंगे बिकॉज वी डोंट नो व्हाट स्प्रिंग्स इज। सो हम थोड़ा सा रिसर्च करके बताएंगे। और हमने नाश्ता भी करना है मैकडॉनल्ड्स पे। हम ब्रेकफास्ट करने आए हैं। हाय मम्मा। सो ये डेफिनेटली मैकडॉनल्ड्स से नहीं मिले। हम ये घर से लेके आए थे न्यूयॉर्क से 3 days ago। एक्चुअल घर। We're going to Animal Kingdom. मेरी पहली सोच ये है कि मैं यहाँ पहले दफा आया हूँ। हाँ, पसंद है। जानवर है। Looks like a jungle. It is Animal Kingdom. First word. They created this themselves. First words. First word about this place. Okay, so nobody is gonna like it, but I'm not a nature person. But you like animals? I You don't like when we went to animals. Lahore, all you wanted to do was go to the Lahore Zoo. That is a different story. And the Lahore Zoo has like the association, the childhood memories, nostalgia. Okay, mom. Okay, It's okay. We'll I'm become not an animal animal people for a day. Dino Land. And no, these are not real bones. They just made it. Made a skeleton. Matlab, they train them so well, the birds, that they don't fly away. They're not gonna fly away because it's all open air. It's like उन्होंने रखे में और उनको मतलब इतना है confidence that they're not gonna go anywhere. क्योंकि उन्होंने उनका हैबिटेट बना दिया ना, ऐसे वहीं पे उनको फूड भी मिल रहा है। देखो जिस किस्म के दरख्तों में रहते हैं वो इन्वायरमेंट भी है। सो व्हाई दे गोना गो? If you are going to go in a house where you're gonna get heat in winter and AC in summer, the fridge is full of food, are you going to leave that house? यहाँ की सीनरी जो है वो मैजिकल है। ये सारे का सारा जो है एनिमल किंगडम। तो मैं कुछ बताती हूँ। यहाँ पे जो है ना वाटरफॉल है और यहाँ पे इतनी ज़्यादा गर्मी है कि मेरा दिल चाह रहा है जाने। तो हम ये मेरे पास एक क्वेश्चन है आपको। आपके लिए क्वेश्चन है। मतलब
नहीं, लोगों ने क्राफ्ट करके बनाया। लोगों ने बनाया, मैन मेड। चलो हम अफ्रीका जाते हैं, फिर हम होटल के पूल में जाते हैं। तो ये स्लो रिवर की राइड है जहाँ पे हम एंटर हो रहे हैं। और ये पुटीशा ने जूते क्यों उतारे हैं, गार्ड नोज और शी नोज। क्योंकि मेरे पाँव के मिडिल में हाँ जो बस है उसका प्रॉब्लम आ गया। नहीं, ये प्रॉब्लम है, मतलब धीरे से है। पर बहुत है। मैं ये नहीं कह सकती कि सही करो, क्योंकि वो चला जाता है, फिर वो वापस। We are going to enter in Africa now. हाँ मुझे पता है, एक वीडियो लेके आओ। Yeah. What is it? Wow, it's gonna rain now. Yes. It's a lizard. It is what? It's a lizard. It's a lizard? Dude, Wait. no, I don't want to see. Look at the palm trees. Look at the weather. Look at everything. It's about to rain. पागल हो We're गई। going to the safari. Is Nina okay? Wait, Anyone's yeah, gonna go let's first. see the safari. My spotlight. Let's go. तुम्हारी शर्ट फटी हुई है कहाँ से? शोल्डर से। Yes. A torturous test. Torturous Code of Hammurabi. We're back to the Stone Ages. Okay. We learned this in school, and this was torture. This was a torture. Although for- I got 100 on for who? Like every for single the test. humans or for the animals? They were humans. Hammurabi was a person, and he made really strict rules. Like if you would do something wrong, but no one would find out you did it, then they would like let you drown in the ocean. Really? If you say something bad to your dad, they would cut off your hands. Oh, that's good. These kind of rules, I want these kind of rules back. So the kids can listen to their parents. Ouch. सफारी पे आए हैं, I'm sorry. और बारिश हो रही है, so और मजा आएगा. And बस है यहाँ पे. So this is the safari ride. We are going to go in the next one. Ready, people? It got me wet. I went down my neck. So these two belong to me, but they have lost it in the wind. I don't know. Gonna go back with me or not? और मज़े की बात यह है कि सारा एनिमल किंगडम जो है वो मैन-मेड है और इसको बनाने में तकरीबन 10 साल का अरसा लगा है। और देखने में हर चीज़ बहुत हकीकत के नज़दीक है, बहुत ओरिजिनल। ये माउंट एवरेस्ट और K2 की चोटी बनाई गई है और इसी तरह से जो है वो छोटे छोटे एशिया के बाज़ार, उनका कल्चर वगैरह दिखाया गया है। और आखिर में ये लाइन